ऐ परवरदिगार, बस इतनी सी दुआ है। मैं जैसे सुकून की तलाश में निकला राही और वो मुझे सुकून देने वाली छांव बन जाए, बस इतनी सी दुआ है। जब गर्मी से आंखें हो सुर्ख मेरी, उसका मीठा सा बोसा ठंडक दे जाए, बस इतनी सी दुआ है। बोसा मीन्स किस। जब गर्मी से आंखें हो सुर्ख मेरी, उसका मीठा सा बोसा ठंडक दे जाए, बस इतनी सी दुआ है। मशगूलियत में भी उसकी याद एक मुस्कान दे जाए, उसके साथ गुजारा हर लम्हा हाफिजाना याद बन जाए, बस इतनी सी दुआ है। मौजूदा लम्हे को माजी बनता देख मेरा दिल लरस आ जाए, माजी मीन्स पास्ट एंड मुस्तकबिल मीन्स फ्यूचर। मौजूदा लम्हे को माजी बनता देख मेरा दिल लरस आ जाए, आगे मुलाकात हो या ना हो ये सोच कर वो भी तरस सी जाए, बस इतनी सी दुआ है। आंखों में उसकी मैं तलाशू अपना मुस्तकबिल, आंखों में उसकी मैं तलाशू अपना मुस्तकबिल, बदले में उसकी मुस्कान मुझे हिम्मत दे जाए, बस इतनी सी दुआ है। कारे जहां में शिद्दत से रहूं मैं मुंतजिर उसका, कारे जहां में शिद्दत से रहूं मैं मुंतजिर उसका, और वो गुर्बत को मेरी तड़प सी जाए, बस इतनी सी दुआ है। थोड़ी डेस्परेट सी शायरी है। बस इतनी सी दुआ है मेरे रब, बस इतनी सी दुआ है, मैं उसकी रूह का हिजाब बन जाऊं और वो मेरी आंखों की ठंडक बन जाए, बस इतनी सी दुआ है। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं, डिस्परेंसी एक लव लाइफ में इम्पोर्टेंट एक पार्ट है, और जब उसी लव लाइफ में कुछ धोखा मिले तो यू स्टार्ट राइटिंग अबाउट इट। कोई शायर बस यूं ही शायर नहीं बनता, उसके दिल में थोड़ा दर्द होना चाहिए। ये मैंने मेरी माँ से सुना था, एंड जैसे कि भाई वो सरदार जी ने बताया था कि योर मदर इज योर इंस्पिरेशन, सो माई मदर इज माई इंस्पिरेशन। और इसका ये शुरू करता हूँ। ऐ खूबसूरत फरेबी, ऐ खूबसूरत फरेबी, कोमल सा लाल गुलाब तू, कांटों का जैसे जाल भी, आगोश में लेती नींद तो ओझल हो जैसे ख्वाब भी, चाशनी में डूबी जुबान तेरी, जहर में लिपटी तलवार भी, हूरों सी चमकती आंखें तेरी, तीरों से छिपे अल्फाज भी, ऐ खूबसूरत फरेबी, ऐ खूबसूरत फरेबी, अंदर से पिघलती मोम तू, ऊपर से सुलगती आग भी, दगा का टूटा पेशा तू, वफा का झूठा अंदाज भी, ऐ खूबसूरत फरेबी, चहकती मुस्कान कलियों जैसी, कातिलाना मुस्कान, चहकती मुस्कान कलियों जैसी, कातिलाना मंसूबों सी चाल भी, हसीन और मासूम चेहरे के पीछे, चहकती मुस्कान कलियों जैसी, कातिलाना मंसूबों सी चाल भी, हसीनों मासूम चेहरे के पीछे, दिल तोड़ने बैठा शैतान भी, ऐ खूबसूरत परे भी, ऐ खूबसूरत। और अब मैं अपनी माँ के बारे में, उनके इंतकाल के बाद मैंने ये लिखा था, तो वो सुनाना चाहता हूँ। ये छोटी सी नज़्म है, छोटी नहीं थोड़ी बड़ी है, आई ट्राई टू फिनिश इट सून। माँ, एक अहम हिस्सा जिंदगी का, या यूं कहूँ कि जिसका हिस्सा हम हैं, जिसकी तफसीर बयां करने को शायद ही कोई जुबान काफ़ी है। माँ, वो मेरी माँ थी, जिसकी मोहब्बत को खुदा ने मेरे लिए जन्म लेने से पहले मुकर्रर कर दिया था, जिसकी मोहब्बत को खुदा ने मेरे लिए जन्म लेने से पहले मुकर्रर कर दिया था, जिसने मुझे बिना देखे बेमतलब चाहा था, वो मेरी माँ थी। कोख में मुझे संभाले पासवान ही थी वो मेरी, पासवान मीन्स प्रोटेक्टर। कोख में मुझे संभाले पासवान ही थी वो मेरी, बड़े होने के बाद जिसकी दुआएं मेरी हिफाजत किया करती थी, वो मेरी माँ थी। आंखें खोलने से पहले, दुनिया देखने से पहले, जिसने मुझे मोहब्बत के मायने समझाए थे, जिसने दुनिया के हर खूबसूरत ख्वाब मेरे लिए ही सजाए थे, वो मेरी माँ थी। मेरी भूख मिटाने की खातिर जो अपनी भूख भूल जाया करती, मेरी सुकून की नींद की खातिर जिसकी रातें बेनींद हो जाया करती, मेरी दीन हुई तकलीफों को जो हंसते हंसते झेल जाया करती, वो मेरी माँ थी। ना मैंने बोलना सीखा था, ना मैंने चलना सीखा था, मेरे बिन कुछ कहे वो मेरे सारे जज्बातों को समझ जाया करती, वो मेरी माँ थी। ना मैं कहीं का राजा था, ना मेरा कोई हुकुम का दावेदार, मेरे बिन कुछ कहे वो मेरी खिदमत में खड़ी हो जाया करती, वो मेरी माँ थी।
जिसकी सादगी सबके लिए नमूना थी, जिसकी गोदी हम बच्चों के लिए बिछोना थी, जिसके दिल में ख्वाहिशों की भरमार थी लेकिन औलाद के आगे ये सब बेकार थी, ख्वाहिशों को दबाना जिसकी आदत थी, औलाद के आगे जैसे इबादत थी, वो मेरी माँ थी। ममता जिसका आंचल था, कहीं बच्चों को नजर ना लग जाए इसलिए जिसकी आंखों में लगता काजल था, वो मेरी माँ थी। जिसके हकूक मुझ पे सबसे ज्यादा थे और जो मेरे हक के लिए सबसे लड़ जाया करती, वो मेरी माँ थी। रुपयों की कभी ख्वाहिश ना थी, होते अपने पास 2 रुपए तो वो भी मेरे जेब में डाल दिया करती, वो मेरी माँ थी। किसी चीज को देखकर मैं अपनी जेबें ना टटोलूं इसलिए वो पहले ही मेरे जेबें भर दिया करती, वो मेरी माँ थी। तकब्बुर का जिसे वास्ता ना था, जायदाद तो जेवरात की जिसे मोहब्बत ना थी, वो मेरी माँ थी। कुर्बानियों का जिससे गहरा नाता था, बेघर से जिसे मोहब्बत करना आता था, बिन दुआ की दरखास्त के जिसकी दुआओं में मेरा नाम आता था, जिसकी मोहब्बत की हद जमीन और अर्श का फासला था, वो मेरी माँ थी। और लास्ट में एक शेर से मैं खत्म करना चाहूँगा। माँ कदम जिसके जन्नत का मुकाम है, एक ही नाम जो हम सबकी जुबान पर आम है, जिसका रिश्ता बयां करने को आज लफ्ज कम पड़ रहे हैं, जिसके नक्शे कदम पर हम आज भी चल रहे हैं, माँ वो मेरी माँ थी। और जैसे कि आप सब लोग जानते होंगे, उर्फ़ मीम खुदा को सबसे ज़्यादा पसंदीदा लफ्ज है। उर्फ़ मीम से निकलता एक लफ्ज माँ, शायद इसीलिए खुदा को उर्फ़ मीम से इतनी मोहब्बत है। थैंक यू।